ये क्या, इसमें तो एक साइड खाली है। लगाई थी ना बीआरसी की फोटो। तुम तो उसे जानती हो ना, झगड़ा हो गया और उसने गुस्से में निकाल दी। बटुक का गुस्सा। एनीवे, चलिए बंधुता। अनिरुद्ध जी, वो मुझे आपकी थोड़ी हेल्प चाहिए थी। बंधुता, मैं इन्हें तुमसे थोड़ी देर के लिए छीन सकती हूँ? छीन सकती हूँ? छीन सकती हूँ। हाँ, अच्छा मैं खाना भिजवा देती हूँ, ठीक है? What's your bloody problem? और वहाँ डाइनिंग टेबल पे क्या ड्रामा था? तुम जानती नहीं, बंधुता बहुत शार्प है। उसे जरा सा भी शक हुआ ना कि मैं और बिग डी बहुत सेम दिखते हैं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। डोंट माइंड। बट मेरे लिए तो गुड है अगर बंधुता को तुम्हारे बारे में पता चल जाता। Are you mad? तुम पागल हो क्या? पीआरसी, तुमने आज तक मुझसे कभी नहीं पूछा कि मैंने खाना खाया, मुझे कुछ चाहिए, और उस बंधुता के पीछे पागल हुए घूमते। कहीं प्यार व्यार तो नहीं हो गया तुम उससे? तुम जानती हो ना, पीआरसी किसी से प्यार नहीं करता। वो प्यार करता है तो सिर्फ अपने आप से। और मैं बंधुता की जो भी केयर कर रहा हूँ फॉर सम रीजन। बंधुता प्रेग्नेंट है। वो मेरे बिग डी के बेटे को जन्म देने वाली है। पर मैं ये सब नहीं देख सकती। तुम ही बताओ, कैसे मैं अपने दिल को समझाऊं, ट्रस्ट दिलाऊं, जो अपनी जिद में सालों साल घर नहीं गया? क्या गारंटी है वो 7-8 महीने में मेरे पास लौटा? पर क्या है ना बीआरसी बेबी, मैं तुम्हारी लव में ब्लाइंड जरूर हूँ बट रियलिटी में नहीं। और ये सब जो हो रहा है ना वो मैं अच्छे से समझ रही हूँ। तो हर रात तुम्हें यहाँ मेरे पास आना पड़ेगा, ट्रस्ट दिलाना पड़ेगा। यू स्टिल लव मी? आज तो लॉकेट में से तुम्हारी फोटो निकाल दी, पर कल शायद ऐसा नहीं होगा। ओके मैम। तो आज 11 बजे मेरे रूम में, और 11 बजे से एक भी सेकंड ऊपर हुआ तो मैं बंधुता के रूम में और 11 बजे आ जाऊंगा। परफेक्ट। नमस्ते अनिरुद्ध बाबू, हम ऑल इंडिया बैरिस्टर गिल्ड से आए। कलकत्ता में आपकी पत्नी बैरिस्टर बाबू बंधुता रॉय चौधरी के सम्मान के उपलक्ष्य में हमने एक समारोह का आयोजन किया है, उसी का न्योता देने आए हैं हम। वो नहीं आएगी। शायद आपने ठीक से सुना नहीं, उनके सम्मान के उपलक्ष्य में है। शायद आपने ठीक से नहीं सुना, मैंने कहा वो नहीं आ सकती। शी वोंट बी एबल टू कम। आप जा सकते हैं प्लीज गो। Bloody hell. पति बाबू का बर्ताव समझ ही नहीं आ रहा है। ऐसे लग रहा है सामने पति बाबू नहीं, कोई और है। आप बंधुता, बहुत देर हो गई है। 10:30। चलो चलो सो जाओ। कम ऑन। स्लीप बंधुता, चलो। नहीं, इट्स टाइम। इट्स मैं तब तक नहीं सोऊंगी जब तक मुझे मेरे सवाल का जवाब नहीं मिल जाता। व्हाट सवाल बंधुता? क्या सवाल, क्या जवाब चाहिए तुम्हें? पति बाबू, आपने बैरिस्टर गिल्ड से आए लोगों से क्यों कहा कि मैं ट्रॉफी लेने कलकत्ते नहीं जा सकती? ओह
तो बैरिस्टर बाबू बॉन्दिता को उनके ट्रॉफीज के कलेक्शन में एक ट्रॉफी कम मिलेगी, ये बात सोचकर नींद नहीं आ रही? नहीं पति बाबू, So what is it? मैं तो इसलिए हैरान हूँ क्योंकि पति बाबू आप ही ने मुझे हमेशा आगे बढ़ने को कहा है। आप चाहते थे कि मैं स्टेज पे जाके ट्रॉफीज लूं, मेडल्स लूं, फिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो ये बच्चा ये इतनी बड़ी ट्रॉफी तुम्हें मिल रही है ना बॉन्दिता, तुम्हें माँ बनने का मेडल मिल रहा है। राइट और रॉन्ग बॉन्दिता? राइट और रॉन्ग? कैन यू टेल मी राइट? एग्जैक्टली। पर पति बाबू, मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है इसका फैसला आपने हमेशा मुझे लेने को दिया है, पर फिर इतना कुछ डिसीजंस मैं खुद लेना चाहता हूँ, बिना तुमसे पूछे, बिना तुमसे डिस्कस किए। यू कह रहे, मैं तुमसे कहा था ना ले सकता हूँ ना मैं डिसीजंस? अब ये हमेशा तुमसे पूछने की जरूरत है। नहीं पति बाबू, मेरा वो Exactly, बस मतलब कोई मतलब नहीं जानना चाहता मैं बॉन्दिता। It's 10:45, बहुत रात हो गई है, अब सो जाओ प्लीज। पर पति बाबू आप मेरी बात तो कैलकाटा जाने के रास्ते में ना बॉन्दिता खड्डे हैं, वहाँ पे खड्डे होते हैं। इट्स नॉट सेफ टू ड्राइव देयर, राइट? तो मतलब बॉन्दिता, उस खड्डे वाले रोड पर अगर गाड़ी चलाएंगे तो बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है ना। मैं नहीं चाहता कि अनिरुद्ध रॉय चौधरी के बच्चे को किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो। मैं नहीं चाहता कि अनिरुद्ध रॉय चौधरी के बच्चे की मॉम को भी कोई प्रॉब्लम हो, कोई परेशानी हो। इसीलिए बॉन्दिता कैलकाटा नहीं जाना चाहिए। लेकिन तुम्हारी सेहत के लिए, बच्चे की सेहत के लिए जरूरी है। ओके, स्लीप नाउ, सो जाओ, चलो कम ऑन, सो जाओ। गुड नाइट बॉन्दिता। गुड नाइट बॉन्दिता। ग्यारह बजने में 60 सेकेंड्स। 59, 58, 57। टाइम निकल रहा है BRC। टिक टॉक टिक। Shit. 11 बजने में अब सिर्फ 1 सेकेंड बचा है। Eleven sharp, I'm here. Happy? अब ये पिक्चर यहाँ। इतनी रात को गुसलखाने से पानी की आवाज, कहीं कोई नल तो खुला नहीं छूट गया?
पीआरसी होता तो 1 मिनट में ठीक कर देता जी। अनिरुद्ध, सॉरी बॉन्दिता, गलती मेरी है। वो इतनी रात में वो बाथरूम का टैप खराब हो गया था। मुझे अनिरुद्ध जी दिख गए तो इन्हें ही कह दिया ठीक करने। टैप इट्स फाइन नाउ, ठीक या करती अब है। ठीक है। Why you laughing? तुम हंस क्यों रही हो? हंसो नहीं तो क्या करूं? बड़े से बड़े खतरे से भी आप डरते नहीं और इसे भीगने से आप कांपने लगे। आप भी ना पति बाबू। चलिए कपड़े बदल लीजिए वरना आपको ठंड लग जाएगी। चलिए पति बाबू आइए। पति बाबू बैठिए। I'll do it, मैं कर लूँ। पूरे गीले हो गए। आप ये कपड़े निकालिए, मैं टॉल लेके आती हूँ। I'll do it myself, मैं खुद से कर लूँगा। पति बाबू आप शर्मा क्यों रहे? बैठिए। मैं कर लूँगा मोनिका। भैया वो निकालिए, आपको ठंड लग जाएगी। लाइए मैं पूछती हूँ। मोनिका, पति बाबू आप ये पहनिए। थैंक यू मैम। पति बाबू आपके बाल। मैं कर लूँगा मैम। पति बाबू आपको ठंड लग जाएगी, लाइए मैं करती हूँ। पति बाबू समझ नहीं आ रहा मैं आपको कैसे कहूँ। मेरा मतलब मैं जानती हूँ आपका और मलिका का बार बार यूं टकराना, उसकी जरूर कोई वजह होती है। लेकिन पति बाबू, एक पत्नी अपने पति को किसी और औरत के करीब नहीं देख सकती। राइट, दैट्स सही कह रही हो तुम। इसलिए अगर आपको कभी रात को बाहर टहलने का मन करे ना तो मुझे भी साथ ले जाइएगा, ठीक है? हाँ। पति बाबू हम बट्टू को वापस बुला लेते, फिर हम बट्टू और मलिका की शादी की तैयारियां करेंगे, है ना? पति बाबू सोचिए, फिर हमारे बच्चे को उसके चाचा और चाची मिल जाएंगे। आपको मेरा आइडिया कैसा लगा बोलिए? बोलिए। आप काफी लेट हो चुका है बोनिता। आई थिंक यू शुड स्लीप। तुम्हें सो जाना चाहिए। पर पति बाबू बट्टू को वापस बुलाते। सो जाओ बोनिता, हम इस पे बात करेंगे। पति बाबू के बाल। गुड नाइट, मैं कर लूंगा। ये कपड़े मैं कर लूंगा बोनिता, थैंक यू। ठीक है। गुड नाइट। गुड नाइट पति बाबू। जी मैं बहुत खुश हूँ कि आप टेलीफोन एक्सचेंज वालों ने मुझे उन नंबर्स की सूची दी जिनका फ़ोन आया था हमारे घर में। और उससे बड़ी बात यह है कि उनके साथ की गई बातचीत की ऑडियो रिकॉर्डिंग तक देने को तैयार हो गया। अब मेरा काम बहुत आसान हो जाएगा। धन्यवाद जी। अब मैं जान जाऊंगी कि कौन टेलीफोन पे मेरे मुकदमों के लिए ना कर रहा था।
मेरे जैसे लिखावट लिखने का अभ्यास कौन कर रहा था?